आपके कानों से अगर साय साय की आवाज़ आती है, सीटी बजने सा फील होता है या फिर कानों में दर्द होता है, कम सुनाई देता है, तो उसके लिए 2 मिनट का सिंपल टेक्निक, क्योंकि हमारे कान हमारे दिमाग से कनेक्ट होते हैं तो इस पर वक्त चलते ही ध्यान देना है। तो उसके लिए सिंपल सी टेक्निक हमें करनी है। हमारे कानों के पीछे यहाँ पर ये जो कानों का पूरा पोर्शन होता है बैक साइड में भी, तो यहाँ पर हमें हल्के हल्के प्रेशर देना है इस प्रकार से पूरे कानों की तरफ बैक साइड में, इस प्रकार से 4 टाइम हमें इस प्रकार से सर्कुलर मोशन में ये घुमाना है, हल्के हल्के मसाज देते हुए। उसके बाद दूसरी टेक्निक, हमारे दोनों जो फिंगर्स होते हैं वो वी शेप में हमें कानों के ऊपर से इस प्रकार से कानों के ऊपर से मसाज देना है। पीछे से भी यही प्रोसेस करना है, इस प्रकार से हमें ये मसाज करना है। फिर बाद में टिचकी बजानी, हमारे कानों पर हमें इस प्रकार से हल्के हल्के टिचकी, टिम्बली, आप जो भी बोलते होंगे, इस प्रकार से 2 मिनट में आराम मिलता है।